हाँ जी। ठीक है, बॉडी लीन करो मेरे ऊपर पीछे की तरफ, छोड़ो बॉडी। मैम थोड़ा सा नीचे, थोड़ा सा आगे। हाँ, इस वाले घुटने को मोड़ लो ज़रा, ये वाली लेग आप ऐसे करो, ये वाला हाथ दिखाओ आप मुझे, पकड़ो दोनों उंगलियाँ, दोनों हाथ रिब्स पे रखो, फेस इस तरफ को। हाँ ठीक हो मैम, कंफर्टेबल हो? हाँ जी, हाँ जी। एक लंबा सांस लो, छोड़ो, बॉडी लूज रखना, बिल्कुल लूज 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 लूज। यू फाइन? कम दिस साइड मैम, बॉडी शुड बी लूज। या ब्रीद इन मैम, ब्रीद आउट, बॉडी रिलैक्स। ठीक हो? थोड़ा सा पीछे आओ, एल्बोज क्लोज करो थोड़ी। हाँ, घुटने मोड़ो मैम, बेंड योर नीज। हाँ, बॉडी लूज रखना, ब्रीद इन, हाँ, ब्रीद आउट, बस। ठीक हो? हाँ जी। मैम ब्रीद इन, ब्रीद आउट, वेरी गुड। हाँ मैम, बॉडी लूज करो, हाथ नीचे करो, ये वाला हाथ ऐसे, एक लंबा सांस लो, छोड़ो बाहर। बहुत बढ़िया। अगेन ब्रीद इन, ब्रीद आउट, रिलैक्स मैम। हाँ, ब्रीद इन, ब्रीद आउट। ठीक हो? यू फाइन? मैम एक लंबा सांस लो, छोड़ो बाहर।